सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं चेरी कफ सिरप। चलिए इस सिरप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप का रेट है 58 रुपये 50 पैसा। चलिए इसके मैन्युफैक्चरिंग डेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों यह सिरप फरवरी 2020 में बनाया गया है तथा इसकी एक्सपायरी डेट है जनवरी 2022 तक। चलिए इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप में डेक्सामेथोर्फेन, टेन mg फिनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg तथा क्लोरफेनिरामाइन 2 mg का कॉम्बिनेशन पाया जाता है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए इस सिरप के यूज के बारे में देख लेते हैं। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में खांसी को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। सर्दी जुकाम हो उसमें इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। सूखी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। नाक कान बंद हो उसको खोलने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। पुरानी से पुरानी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। शरीर में एलर्जी खुजली हो रहा हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। सर्दी खांसी से जुड़ी सभी समस्याओं को इस सिरप का प्रयोग करके ठीक किया जाता है। तो दोस्तों चलिए इस सिरप के डोज के बारे में देख लें। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में उसके वजन और एज के हिसाब से करते हैं। यदि आपके बच्चे का वजन 8 से 12 केजी के बीच में हो तो उसको 3 या 4 ml दिन में 2 से 3 बार दे, बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में देख लें। यदि आपने अपने बच्चे को इस सिरप को दिए हो तो उसमें निम्न साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं। उल्टी या मतली हो सकता है, चक्कर आने लगता है, कब्ज हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है, शरीर सूख सकता है, घबराहट हो सकती है, गले में प्रॉब्लम हो सकता है इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखाई दे तो इस सिरप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस सिरप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते हैं। यदि आपके बच्चों में हृदय रोग की कोई समस्या हो, शुगर की बीमारी हो, दमा की बीमारी हो, गुर्दे में प्रॉब्लम हो, लीवर में इन्फेक्शन हो तो इस सिरप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत।